बर्फटोनिया नाम की जादुई धरती पर एक छोटा सा ड्रैगन रहता था। नाम था डिबल। लेकिन डिबल को एक अजीब समस्या थी। अच्छू! अरे, फिर से स्नीज कर दिया। ये दिन ड्रैगन स्कूल में। आज हम सीखेंगे हाउ टू रोस्ट मार्शमेलो सेफली। डिबल छींके बिना रह नहीं पाता। अच्छू! पूरी क्लास जल उठती है, मार्शमेलोज उड़ते हैं। ड्रैगन 2। ये मार्शमेलोज रेडी। टीचर हैरान। डिबल, तुम बिना स्नीज किए कुछ नहीं कर सकते। एक दिन तेज बर्फीली आंधी आई। पूरा गांव बर्फ में जम गया। हम तो ठंड से जम जाएंगे। हमारे पास आग नहीं बची, क्या करेंगे? सभी चुप हो जाते हैं और फिर डिबल सामने आता है। शायद मेरी छींक मदद कर सकती है। डिबल ने अपनी नाक में पंख डाला। सबने सांस रोक ली। डिबल तैयार होकर कहा, आ आ आ चू! बर्फ पिघल गई, सब गर्म हो गए। एक ड्रैगन बोला, वाओ, गर्मी आ गई। दूसरे ड्रैगन ने कहा, वो तो हीरो बन गया। मुख्य ड्रैगन ने मुस्कुराकर कहा, डिबल, अब तुम हमारे सर स्नीज़लॉट हो। फिल्म का अंत होता है। बाताभरी बताता है कि अब जब भी किसी को ठंड लगती, ड्रैगन बोला, जल्दी से डिबल को पंख दो। डिबल हंसते हुए बोला, चलो स्नीज पावर एक्टिवेट करो। बाताबरी ने अंत में कहा, डिबल ने साबित कर दिया, जो चीज आपको अलग बनाती है वही आपकी ताकत बन सकती है।